बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ चिकन हलीम की रेसिपी शेयर करूंगी। ये बहुत ही झटपट रेसिपी बनकर रेडी होगी। आज हम इसको सिर्फ 30 मिनट में बनाकर रेडी करेंगे। रेसिपी को स्किप ना करें। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल फूड मास्टर को सब्सक्राइब करें। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। चिकन हलीम बनाने के लिए तमाम दालों को एक बर्तन में शामिल किया है, जिसमें 1 कप चावल, 1 कप चने की दाल, 1 कप लाल मसूर की दाल, 1 कप माश की दाल, 1 कप गंदम का दलिया। तमाम दालों को अच्छी तरह से साफ़ करके आपने एक बर्तन में शामिल कर देना है। अब हमने इन तमाम दालों को अच्छी तरह से धोकर इसको 1-2 घंटे के लिए भिगो के रखना है। मैंने ये वाला चाय का कप तमाम दालों की मेजरमेंट के लिए इस्तेमाल किया है। दालों को भिगोने के बाद अब हम इसको प्रेशर में डालकर इसको स्टीम देंगे 10 से 15 मिनट तक। मैंने 10 से 15 मिनट तक इसको स्टीम दी थी और 15 मिनट के बाद इसको खोल लिया था। हमारी तमाम दालें अच्छी तरह से गल चुकी थी। अब हम इन तमाम दालों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसको एक साइड पे रखेंगे। दूसरे बर्तन में हाफ कप कुकिंग ऑयल शामिल करेंगे। कुकिंग ऑयल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें 2 मीडियम साइज़ के प्याज जिसको स्लाइस किया है वो शामिल करेंगे। अब हमने इन प्याज को अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। 3 से 4 मिनट तक इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा। थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए तो इसमें 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को प्याज के साथ अच्छी तरह से हम भून लेंगे। जब ये अच्छी तरह से भून जाए और इसका कलर थोड़ा सा और चेंज हो जाए तो इसमें अब हम टमाटर शामिल करेंगे। 1 लार्ज साइज़ का टमाटर लिया था जिसको क्यूब्स में काटा है वो इसमें शामिल कर दें। अब आपने इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से भून लेना है। जब टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाए तो इसमें अब हम चिकन शामिल करेंगे। 250 ग्राम मैंने इसमें चिकन का इस्तेमाल किया है। अब हमने इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसमें अब हम स्पाइस शामिल करेंगे, जिसमें नमक 1 टेबलस्पून, लाल मिर्च का पाउडर हाफ़ टेबल स्पून, हल्दी पाउडर हाफ़ टेबल स्पून, ज़ीरा पाउडर हाफ़ टेबल स्पून, कश्मीरी लाल मिर्च 1 टेबल स्पून, धनिया पाउडर हाफ़ टेबल स्पून। चीज़ें शामिल करने के बाद तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करें और इसमें 2 टेबलस्पून कुटी हरी मिर्ची शामिल कर दें। हरी मिर्चें डालने के बाद अब आपने इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से भून लेना है। हमने चिकन को इतना भूनना है कि इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए और ऑयल सेपरेट होना शुरू हो जाए। अब हम इसमें 1 गिलास पानी शामिल करेंगे। अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे और इसको कवर कर देंगे कि चिकन अच्छी तरह से गल जाए। उधर इसमें मैंने थोड़ा सा पानी शामिल किया था। अब हमारी दालें भी बिल्कुल परफेक्ट गल चुकी हैं। अब हम इसको हैंड ब्लेंडर की मदद से अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। अगर आपके पास ये हैंड ब्लेंडर ना हो तो कोई मसला नहीं, जूस वाला जग तो हर घर में होता है। अगर आपके घर में वो है तो उसमें तमाम दालों को शामिल करें और अच्छी तरह से ब्लेंड कर लें। तमाम दालों को अच्छी तरह से मैंने ब्लेंड कर लिया है। ब्लेंड करने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से होगी। इसको अच्छी तरह से मिक्स करें और इसको पकने के लिए रख दें। दूसरी तरफ हमारा चिकन भी अच्छी तरह से गल चुका है। चिकन को मैंने एक प्लेट में डालकर बाहर रख दिया है। अब हम चिकन को श्रेड कर लेंगे और इसके मसाले को हलीम में शामिल कर देंगे। मसाले को डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दें। तमाम चिकन को मैंने श्रेड कर लिया है। अब हम चिकन को हलीम में शामिल कर देंगे। तमाम चिकन को डालने के बाद अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसमें कुछ स्पाइस शामिल करेंगे, जिसमें काली मिर्च का पाउडर 1 टेबलस्पून, ज़ीरा पाउडर 1 टेबलस्पून, गरम मसाला पाउडर 1 टेबलस्पून। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। तमाम मसालों को डालने के बाद अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसको पकने के लिए रख देंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी कुछ थोड़ी सी थिक हो जाए। इसकी कंसिस्टेंसी आप अपनी मर्ज़ी से रख सकते हैं। बाज़ लोगों को हलीम ज़्यादा गहरी पसंद होती है और बाज़ को थोड़ी सी पतली। अब हम इसमें चॉप हरा धनिया शामिल करेंगे। दूसरी तरफ हम एक और पैन लेंगे और इसमें हाफ़ कप कुकिंग ऑयल शामिल करेंगे। अब हम इसमें स्लाइस में कटा प्याज शामिल करेंगे। 1 लार्ज साइज़ का प्याज लिया था जिसको स्लाइस में काटा है वो इसमें शामिल कर दें।
अब हमने प्याज को अच्छी तरह से ब्राउन कर लेना है। इसका कलर थोड़ा-सा चेंज हो जाए तो इसमें लंबी वाली लाल मिर्चें शामिल कर दें। अगर आपके पास ये ना हो तो आप गोल वाली लाल मिर्चें भी इसमें शामिल कर सकते हैं। 1 टेबलस्पून इसमें ज़ीरा शामिल कर दें। हाफ़ टेबलस्पून इसमें कश्मीरी लाल मिर्च शामिल कर दें। 1 टेबलस्पून इसमें कुटी हरी मिर्ची शामिल कर दें। तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करें। तड़का हमारा रेडी हो गया था और अब हमने इसके ऊपर तड़का लगाकर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। मज़ेदार हलीम चिकन की हमारी बनकर रेडी हो गई है। अब हम इसको डिश आउट करते हैं। ठंडी होकर इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी-सी और थिक हो जाएगी। इसको आप नान के साथ और चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। गार्निश के तौर पर मैंने इसके ऊपर थोड़ा-सा हरा धनिया और थोड़ा-सा ब्राउन प्याज़ शामिल किया है। रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करें और इसको शेयर करें। मेरे चैनल फूड मास्टर को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।